लौंग मिलाने के बाद ये शहद का, लौंग और शहद और अदरक तीनों मिला दिए इसमें। ये ऐसे ब्लैक ब्लैक हो जाएगा। आप चाहो तो इलायची मिला सकते हो, इलायची का पाउडर, जरूरत नहीं है बट बाकी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि पहले ही है स्ट्रॉन्ग है। अब इसके 3-4 चम्मच, 1 चम्मच, ज़्यादा हो जाएगा, दो दो खुराक बन गई हैं, ठीक है ना। तो आधो आध कर लो चम्मच का, तो की बिरा लग गया, मीठा लग गया धीरे धीरे चाटते रहो। मैं इसमें नहीं कहूँगा 2 चम्मच 3 चम्मच, लो धीरे धीरे मजे ले लेके चाटो, है ना। बाड़का ने दे दो, वैसे ये चाटने में बड़ा ही टेस्टी है, बड़ा मस्त है। ज़्यादा बाड़का को ना दो, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है ये। इसके अंदर डाल देंगे, 1 डोज में अपने लिए बना रहा हूँ, मतलब भाई ये मैं दे दूंगा अपने लड़के ने, और ये मैं ले लूँगा खुद, थोड़ी और डालना उसके अंदर। चलो जी दे के आते हैं उसको। ओके जी, खांसी बलगम जुकाम का अचूक उपाय।